बारिश का मौसम शुरू हो गया था। बादल गरज रहे थे और बारिश की बूंदें जमीन पर गिर रही थी। ऐसे मौसम में हर जानवर अपने घर में दुबक कर बैठा था। उसी जंगल में एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम मुनमुन था। वो बारिश से बहुत परेशान थी क्योंकि उसने अपना पक्का घोंसला नहीं बनाया था। वो और उसके बच्चे बारिश में भीग रहे थे। मुनमुन ने सोचा, मुझे भी तो अपने लिए एक सुरक्षित घर बनाना चाहिए जहाँ मैं और मेरे बच्चे आराम से रह सकें। यह सोचते ही वह उड़ चली और एक सुरक्षित जगह ढूंढने लगी। चिड़िया को एक मजबूत पेड़ नजर आया। वह उसके पास गई और बोली, अरे यह पेड़ तो बहुत मजबूत दिखता है। अगर मैं यहाँ घोंसला बनाऊं तो बारिश और तूफान से बच सकूंगी। चिड़िया ने पेड़ की एक मजबूत टहनी चुनी और वहाँ घोंसला बनाने के लिए तिनके और पत्तियां इकट्ठा करने लगी। जैसे ही उसने अपने घोंसले का काम शुरू किया, पास ही बैठे कबूतर ने उसे देख लिया और चिड़िया से बोला, अरे चिड़िया बहन, इतनी बारिश में तुम घोंसला क्यों बना रही हो? कहीं चोट न लग जाए। कबूतर भाई, मुझे पता है कि बारिश हो रही है, लेकिन मुझे एक घर की जरूरत है। इस बार का मौसम बहुत ही खतरनाक लग रहा है। अगर मैंने अभी घोंसला नहीं बनाया तो आगे और मुश्किल हो सकती है। कबूतर ने समझाते हुए कहा, ठीक है, लेकिन ध्यान रखना, अगर तुम्हें मदद की जरूरत हो तो बताना। चिड़िया ने कबूतर की बात सुनी और अपने काम में लग गई। धीरे धीरे उसने घोंसला तैयार करना शुरू कर दिया। परंतु जैसे ही उसने घोंसला बनाना शुरू किया, एक तेज हवा का झोंका आया और उसके तिनके उड़ गए। चिड़िया बोली, ओह, ये हवा तो बहुत तेज है। मेरा काम बर्बाद हो गया। तभी वहाँ एक चूहा आया और बोला, चिड़िया बहन, तुम बहुत मेहनत कर रही हो, लेकिन इतना तेज तूफान है, ये घोंसला टिकेगा कैसे? चिड़िया बोली, मैं जानती हूँ चूहा भाई, लेकिन घर तो बनाना ही पड़ेगा। बिना घर के मैं और मेरे बच्चे सुरक्षित नहीं रह पाएंगे। चूहे ने उसे प्रोत्साहित करते हुए कहा, तुम एक हिम्मत वाली चिड़िया हो। मुझे पूरा यकीन है कि तुम अपने घोंसले को पूरा कर लोगी। अगर तिनके कम पड़ जाएं तो बताना, मेरे पास भी कुछ पत्तियां हैं। ये कह के चूहा चला गया। चिड़िया को चूहे के शब्दों से हौसला मिला और वह दुगनी मेहनत से फिर से घोंसला बनाने में जुट गई। लेकिन अब बारिश और भी तेज हो गई थी और बिजली चमकने लगी थी। चिड़िया बोली, हे भगवान, ये मौसम कब सुधरेगा? मुझे जल्द से जल्द अपना घोंसला पूरा करना है। चिड़िया गुस्सा होके वो जगह छोड़ के दूसरी जगह ढूंढने लगती है। चिड़िया को एक बड़ा और मजबूत पेड़ नजर आता है। चिड़िया कहती है, ये पेड़ मजबूत लगता है और यहाँ मेरा घोंसला भी नहीं उड़ेगा। वह फिर से तिनके जमा करने लगी। तभी वहाँ एक तोता आया और उसने चिड़िया को देखा। तोता चिड़िया से बोला, चिड़िया बहन, तुम क्यों इतनी परेशान हो रही हो? ये बारिश तो कुछ ही दिनों की है। क्यों न तुम थोड़े दिन इंतजार कर लो, फिर आराम से घोंसला बना लेना। कबूतर भाई, मुझे पता है कि बारिश हो रही है, लेकिन मुझे एक घर की जरूरत है। इस बार का मौसम बहुत ही खतरनाक लग रहा है। अगर मैंने अभी घोंसला नहीं बनाया तो आगे और मुश्किल हो सकती है। तोता ने चिड़िया की हिम्मत देखी और उसकी मदद करने का फैसला किया। वह अपने साथ कुछ तिनके लाया और चिड़िया के घोंसले में लगा दिए। तोते ने चिड़िया से कहा, ये लो चिड़िया बहन, मैं भी कुछ मदद कर रहा हूँ ताकि तुम्हारा घर और मजबूत बन सके। चिड़िया बोली, धन्यवाद तोता भाई, तुमने मेरी बहुत मदद की। अब मैं अपने घोंसले को जल्दी ही पूरा कर लूंगी। चिड़िया ने मेहनत की और अपना घोंसला तैयार कर लिया। वह घोंसले के अंदर गई और उसे महसूस हुआ कि यह अब कितना सुरक्षित और आरामदायक है। बारिश की बूंदें बाहर गिरती रहीं, लेकिन चिड़िया अपने घोंसले में अपने बच्चों के साथ सुकून से बैठी रही। कुछ दिनों बाद जब बारिश और तूफान खत्म हुए तो सभी जानवर चिड़िया के घोंसले को देखने आए। उन्होंने देखा कि चिड़िया का घर बहुत ही खूबसूरत और सुरक्षित बना था। तोता बोला, तुमने हमें सिखाया कि हिम्मत और मेहनत से कोई भी काम पूरा किया जा सकता है। दोस्तों, इस घर को बनाने में तुम सबने मेरी जो मदद की उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। अगर हम सब एक दूसरे की मदद करें तो हर काम आसान हो जाता है।